तो हेलो गाइज, अगर आपके पास भी है महिंद्रा बोलेरो एमहॉक पावर तो देखिए इसमें जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं और बंद करते हैं तो एक अजीब सी गियर बॉक्स में आवाज़ आती है। तो देखिए आपने देखा कि कितनी ज़्यादा प्ले है इसके अंदर। हमारा जो फ्राईवेल है इसमें बहुत प्ले है। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा फ्राईवेल है और ये क्लच सेट लगा है, इसके अंदर आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा प्ले है। आपने अच्छी तरह देखा कि इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है और इसीलिए जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं या बंद करते हैं तो उस वक्त गाड़ी में ज़्यादा वाइब्रेट होता है और वाइब्रेट की वजह से स्टार्टिंग के टाइम और बंद करते टाइम इसके अंदर से एक अजीब सी बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, या ब्रेकर या अड्डे गड्ढों में भी ये आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है।